सूखी खांसी में सबसे ज़्यादा बिकने वाली ओटीसी ब्रांड टस्क्यू डीएक्स। इसकी कंपोजिशन में डेक्स्ट्रोमेथाफेन 15 mg, क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट्स 2 mg एंड फिनाइलफेरिन 5 mg के स्ट्रेंथ में आती है। इसकी यूजेज जो है, सूखी खांसी के साथ साथ आपको सर्दी है, गले में ख़राश हो रही है, नाक बह रहा है, नाक कभी कभी आपकी जाम हो जाती है, नेज़ल डिकंजेशन हो जाती है, छींकें आती हैं, तब आप इसे ले सकते हैं। इसकी लेने के बाद आपको कुछ साइड इफ़ेक्ट्स, कॉमन साइड इफ़ेक्ट मिल सकते हैं, जैसे ड्राउजीनेस, डिजीनेस एंड डलनेस। इसकी मैकेनिज़्म जो है, इसमें डेक्स्ट्रोमेथाफेन ये कब सप्रेशेंट होती है, ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम्स में ऑपोइड रिसेप्टर्स होते हैं, जिसे सिग्मा ऑपोइड रिसेप्टर कहते हैं। ये इसमें वर्क करके कफ को सप्रेस करती है। अनदर बोथ आर एंटी एलर्जिक मेडिसिन्स। ये क्या करती है कि हमारे H1 रिसेप्टर, जो हिस्टामिन H1 रिसेप्टर हैं, उसके एक्शन को ब्लॉक करती है, जिससे जो निगेटिव एक्शन जो मिल रहे हैं उसको कम करती है, जिससे हमको सर्दी, खांसी, गले में खराश, इसमें आराम मिल जाता है। इसके डोजेज जो हैं आपके बॉडी मास के ऊपर डिपेंड करती है, तो इसे आप लेने से पहले आप अपने डॉक्टर्स या फार्मासिस्ट से कंसल्ट ज़रूर करें। थैंक यू।